एक जंगल में सफेद रंग का प्यारा सा खरगोश रहता था। वो बहुत हमदर्द और मददगार था। एक दिन उसे झाड़ियों में एक जख्मी चिड़िया मिली जो उड़ नहीं सकती थी। खरगोश ने उसे अपने घर ले जाकर पत्ते और फूलों से उसका घोंसला बनाया, उसे दाने खिलाए और मोहब्बत दी। कुछ दिनों बाद चिड़िया ठीक हो गई और उड़ गई, मगर रोज वापस आती और खरगोश के साथ खेलती। जंगल के सब जानवर उनकी दोस्ती से खुश थे। मोहब्बत और मदद से दोस्ती परवान चढ़ती है।